आपका बहुत ही ज्यादा कमेंट आया कि इसी टाइप का ड्राइंग बनाओ, तो मैं समझ गया आपको इसी टाइप का ड्राइंग पसंद आता है। अब तो मैं आपके लिए इसी तरह ड्राइंग बनाऊंगा और मुझसे खराब बने या फिर अच्छा, मैं आपको जरूर दिखाऊंगा। अच्छा लगता है आपको दिखा के? और आपका बहुत ही ज्यादा कमेंट आ रहा है कि प्लीज बीटीएस लोगो ड्रॉ कर दो। तो मेरे क्यूट ऑडियंस आप टेंशन मत लो, मैं बीटीएस लोगो भी ड्रॉ करूंगा, बट वेट कर लो थोड़ा, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ उसे दूसरे वाले ग्लास में ड्रॉ करूँ, मतलब कि गोल ग्लास में। अगर आपको गोल वाले ही ग्लास में चाहिए तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, नहीं तो अगर आप बोलते हो इसी में ड्रॉ कर दो तो मैं इसी में ड्रॉ कर दूंगा। और आप इसके अलावा जो भी कुछ ड्रॉ करने बोलते हो मैं उसे भी कर दूंगा, बस आप थोड़ा सा वेट कर लो। नहीं तो आपको इसी तरह का पेंटिंग चाहिए तो बस आप कमेंट करो, और इस तरह का पेंटिंग में क्या क्या ऐड करूँ ये भी बता देना। हाँ, मुझे आप एक और बात बताओ, जो पेंटिंग मुझसे खराब बन जाता है उसमें भी आप इतना ज्यादा लाइक कैसे करते हो? मतलब कि जो पेंटिंग हमारा आपको